गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, बहुत अच्छे से आपने ट्राई किया वो चैप्टर रीड करने के लिए सरप्राइज बर्थडे पार्टी, रियली गुड, अप्रिशिएट एवरीबडीज एफर्ट्स। बहुत बच्चों ने ट्राई किया और बहुत अच्छे से किया, वेरी गुड, कीप रीडिंग। आप कंटिन्यूसली रीड करते रहो सो दैट आपको और भी वर्ड समझ में आ जाए और आप अच्छे से फास्ट रीड कर सकोगे धीरे धीरे, ओके? अच्छा, तो बच्चे हैं जो वर्कशीट अभी भी नहीं भेजे हैं, जो फर्स्ट वर्कशीट है वहां से लेके अभी तक की सारी वर्कशीट आपको भेजनी है। आप ये भेजेंगे तो ही मैं आपका ये कैलकुलेशन करके फिर उसके बाद उसको अच्छे से प्रेजेंट कर पाऊंगी कि आप कितना सीखे हो, ओके? सो जो भी बच्चे नहीं भेजे हैं वो अभी भी आपका चांस है, प्लीज जल्दी से जल्दी भेजिए, ओके? और उसके अलावा अभी और भी वर्कशीट्स आएंगी, वो भी तुरंत आप भेजिए करके, क्योंकि मुझे 25 सितंबर के बाद सब सबमिट करना है, ओके? सो आई विल सेंड यू मोर वर्कशीट्स। अभी और 3 वर्कशीट्स बची हैं शायद, तो वो सब भेजूंगी, उसके साथ आप सारी वर्कशीट्स मुझे चाहिए। नाउ लेट्स डू द प्रेयर। प्रीजिम प्रीजिम All you little children, God is love, thank him, all you little children, God is love. Now we are going to continue with this chapter of English Surprise Birthday Party, okay? We've read the first half of the chapter and understood. I will reread it for you after I explain you the second part. ये second part chapter का जो बचा है पहले वो मैं explain कर देती हूँ, फिर full chapter में साथ में पढ़ूंगी, okay? Now let's start from here. Manku went to the lake. Manku कहाँ गया? He went to the lake. But no one was there. कोई भी नहीं था वहाँ पे. So Manku went to the lake, but no one was there. So sadly, Manku came back to his cave. वो बहुत बहुत दुखी होके वापस अपने cave में आया. So sadly, Manku came back to his cave. Manku was surprised to see the cake on the table. और आके क्या देखा उसने? उसने देखा एक cake पड़ा था table पे. Wow, a cake, said Manku. बहुत खुश हुआ और वो बोला wow, a cake, said Manku. Ducky, Lucky, Jin and Jenny came out and shouted, Happy birthday to you, happy birthday dear Manku. क्या हुआ? सब उसके friends Ducky, Lucky, Jin and Jenny बाहर आए केव में से और सबने जोर से चिल्लाया. क्या चिल्लाया? हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर मंकू, वी वर वेटिंग टू गिव यू अ सरप्राइज, ऑल सेड. वो क्या कर रहे थे? वो लोग वेट कर रहे थे मंकू को सरप्राइज देने के लिए. आई बेक्ड केक फॉर यू, सेड जिन. किसने बेक किया केक मंकू के लिए? जिन ने. I bought you some grapes, said Jenny. और Jenny उसके लिए grapes खरीद के लेके आई. And we had made this table for you, said Ducky and Lucky. पूरा टेबल सजाने का काम किसका था? Ducky and Lucky का. तो it was a surprise birthday party. It's really a surprise for me. Thanks, my dear friends. वो क्या बोलता है? सच्ची में मैं बहुत सरप्राइज हो गया और उसने सबको थैंक यू बोला. You all are really great. I love you all, said Manku. उसने क्या बोला? आप लोग सब मेरे बहुत अच्छे दोस्त हो and I love you all, said Manku. Then they all danced together. फिर वो लोग सब ने साथ में डांस किया. I'm going to read the chapter one more time for everybody of you all to understand, okay? There was a monkey named Manku. Manku lived in a cave.
A lake was near the cave. Ducky the Drake and his sister Lucky lived in the lake. Jin and Jenny the cranes lived near the lake. All of them were Manku's friends. They loved to play together. One day, Manku became very happy. "Oh, tomorrow is Sunday, and Sunday is my birthday. Ducky, Lucky, Jin, and Jenny will come to say happy birthday," thought Manku. Soon it was Sunday. Manku waited for a long time, for hours and hours, but no one came. So he felt very sad. Manku went to the lake, but no one was there. So sadly, Manku came back to his cave. Manku was surprised to see the cake on the table. "Wow, a cake," said Manku. Ducky, Lucky, Jin and Jenny came out and shouted, "Happy birthday to you. Happy birthday, dear Manku. We were waiting to give you a surprise," all said. "I baked cake for you," said Jin. "I bought you some grapes," said Jenny. "And we have made this table for you," said Ducky and Lucky. "It's really a surprise for me. Thanks, my dear friends. You all are really great. I love you all," said Manku. Then they all danced together. So you will read, everybody will read this story and send a video to me. Okay, that's your part one of the homework. The second part of the book says, talk about your favorite animal. Write a few lines about it. अभी इसमें क्या करना है, आपको अपने फेवरेट एनिमल, जो भी आपका फेवरेट एनिमल है उसके बारे में बोलना है. फॉर एग्जाम्पल, मेरा फेवरेट एनिमल है डॉग. ओके, तो मैं बोल सकती हूँ, आई लव टू प्ले विद डॉग्स. आई प्ले विद अ बॉल व्हेन आई सी अ डॉग ऑन द रोड. कुछ भी बोलो. ओके, एनीथिंग दैट यू लाइक अबाउट योर फेवरेट एनिमल. You can talk about elephant, you can talk about cat, you can talk about any animal. Lion, tiger, whichever is your favorite animal, जो आपका सबसे favorite animal है. So you will talk about that. After that, match the following things and sounds with their pictures. ये already मैंने किया हुआ है, आपको ये खुद ही match करके मुझे भेजना है. अब मैं एक बार आपको ये repeat कर सकती हूँ. इधर सो आई विल शो यू द स्लाइड शो एंड वी विल लर्न फ्रॉम हियर वन मोर टाइम. इफ यू रिमेंबर, आई हैव ऑलरेडी शोन यू दिस पीपीटी अर्लियर. साउंड्स ऑफ ऑब्जेक्ट्स. साउंड ऑफ अ बेल. बेल रिंग्स. साउंड ऑफ हॉर्न. हॉर्न बीप्स और हॉन्क्स. हॉर्न का आवाज क्या है, बीप या हॉन्क. देन साउंड ऑफ अ क्लॉक. टिक टॉक. सो इट टिक्स भी हो सकता है, इट टिक टॉक भी हो सकता है. ओके, साउंड ऑफ ड्रम्स. ड्रम्स बीट. What do they do? Beat. Sound of door. Door can slam or bang. क्या हो सकता है, दो sounds हो सकते हैं, slam और bang. Sound of dishes. Dishes clatter. Sound of coins.
it coins clinks. Okay, so this is what I have already done with you all. अभी आप ये पार्ट करके इसका फोटो खींच के आप भेजेंगे एंड डोंट फॉरगेट टू राइट योर नेम्स. बहुत बच्चे हैं जो अभी भी नाम नहीं लिख रहे सब वर्कशीट पे. नाम प्लीज लिखो क्योंकि मुझे नहीं समझ में आता है कि कौन किसने क्या भेजा है. ओके, दैट्स फॉर द इंग्लिश. ओके, नाउ वी आर गोइंग टू लर्न अ स्मॉल प्रेयर बिकॉज 2 अक्टूबर गांधी जयंती इज कमिंग. सो वी वॉन्ट टू लर्न दिस स्मॉल प्रेयर. ओके, आप ये प्रेयर सुनिए और ट्राई करिए लर्न करने का और उसका वीडियो लेके आप मुझे भेजिए. ओके, प्रेयर यू आर गोइंग टू सिंग. ट्राई टू सिंग हाउ मच एवर. पहले 2 लाइन भी सिंग करके भेजेंगे तो भी चलेगा. वी विल डू दिस थ्रू 2-3 times. ओके, नाउ वी विल स्टार्ट विद मैथ्स. कम टू पेज नंबर 53. वी हैव ऑलरेडी डन नंबर्स फ्रॉम 1 to 50. टूडे वी आर गोइंग टू डू नंबर्स फ्रॉम 51 to 100. फ्रॉम 51 to 100. ओके, so the first one is from 51 to 60. So we have 5 bundles of 10 each and 1 single. Okay, now these are all bundles. I'm not going to repeat again. So 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Okay, so and then you will complete this and take a picture and send it to me. Now from 51 to 100, you all will tell all the numbers, take a video and send it to me. Okay, so this one page you will do. Don't forget to write your name. Second page, where it is 61 to 70. So 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Then you will finish this.
Then we have 71 to 80. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Finish this and take a picture and send it to me. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Fill in the blanks out here, take a picture and send. And then last we have 91 to 99. So 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, and after that we have 100. Okay, so this also you will fill in the blanks and send it to me. Now, after doing that, on a sheet of paper, okay, you will write 1 to 100. Okay, so I'm writing it in front of you so that you know how you have to write. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Eighty-one, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Okay, so I want you to write the way I have written. Take a picture and send it to me. Dear Max, now we will do EVS. Open to page number 34. Page number 34. The topic is classroom decoration. अब मुझे मालूम है आप बहुत टाइम से क्लासरूम में नहीं गए हो, लेकिन आपको ये ही दिमाग में सोचना है कि आपका क्लासरूम कैसे दिखता था और कैसे हम उसको अच्छे से, आपका क्राफ्ट वर्क, आर्ट वर्क जो हम सिखाते थे, कैसे हम लोग उसको लगाते थे बोर्ड पे. ओके, सो विच क्लासरूम डू यू लाइक, पुट अ टिक मार्क इन द बॉक्स बिलो द पिक्चर. अभी यहाँ पे दो क्लासरूम का सेटिंग किया हुआ है. आपको कौन सा वाला क्लासरूम पसंद है? आपको कोई भी पसंद हो सकता है, चाहे ये पसंद है या ये पसंद है.
लेकिन आपको बोलना है आपको अगर ये पसंद है तो क्यों पसंद है, और अगर ये पसंद है तो क्यों पसंद है। आप इसका वीडियो निकालेंगे और मुझे भेजेंगे। डिफरेंट थिंग्स यूज फॉर क्लासरूम डेकोरेशन, अलग अलग चीज क्लासरूम डेकोरेशन के लिए यूज की है, जो क्लासरूम को अच्छा दिखाने के लिए यूज की गई है। तो उसमें से आपको कौन सी चीज यूज लगता है कि करनी चाहिए और नहीं करनी चाहिए, तो आप टिक मार्क करेंगे। ओके आप ये सब भी यूज कर सकते हो, तो आप सबको भी टिक मार्क कर सकते हो। दो चीज को करना है तो दो चीज को भी कर सकते हो। पेस्ट पिक्चर्स ऑफ सम आइटम्स दैट कैन बी यूज फॉर क्लासरूम डेकोरेशन, देयर इज नो नीड टू पेस्ट। आप कुछ भी दो चीज ड्रॉ कर देना जो आपको पसंद है, जो आपको चाहिए कि क्लासरूम आपके क्लासरूम में होना चाहिए, तो वो दो चीज आप ड्रॉ करेंगे। सो यू विल टेक अ वीडियो ऑफ टेलिंग मी विच क्लासरूम यू आर लाइकिंग इट, एंड यू विल टेक अ फोटो ऑफ वॉट यू वॉन्ट टू हैव इट इन योर क्लासरूम। ओके दैट्स योर असाइनमेंट फॉर EVS। ओके नाउ यू ऑल विल ओपन टू द वर्कशीट्स वेयर वी हैव मैथ्स वर्कशीट नंबर टू। मैथ्स वर्कशीट नंबर टू अगेन यू विल राइट द नेम ऑफ द स्कूल, स्टूडेंट एंड योर क्लास। Now there are a few things that you need to finish here. Do the following subtractions with the help of examples given. यहाँ पे example दिया हुआ है, वैसे आपको मैंने subtraction सिखाया है, आप इसका solve करके भेजेंगे. And write the missing numbers. So you have to write, fill in the blanks with the missing numbers. You will solve this whole worksheet, take a picture and send it to me. Okay? This all you know how you have to do. Okay, now open to this worksheet in English. It's I think the last worksheet in your set of English, where it's written lesson number 5, surprise birthday party. Again, here you will finish writing your name of the school, student, teacher and class. This is on the chapter surprise birthday party. Jo aapne chapter padha, uske upar hi hai ye worksheet. So fill in the blanks. There was a dash named Banku. तो आपको वो बुक में से ही पढ़कर इसका नाम लिखना है यहाँ पे। फिर आंसर द फॉलोइंग, फॉर हाउ लॉन्ग डिड मंकू वेट, सो मंकू वेटेड फॉर अ लॉन्ग टाइम फॉर डैश, तो वो आपको सब फिल इन द ब्लैंक्स करना है। ओके सो देयर इज वन पोर्शन ऑफ द फिल इन द ब्लैंक्स, देन आंसर द फॉलोइंग, देन नेम, दिस इज ऑल्सो इन दैट ओनली, देन राइट द ऑपोजिट्स ऑफ फ्रंट, हेट, फार, सैड, शॉर्ट, ये भी मैंने सिखाया है, वो आप खुद लिख लेंगे। एंड सर्कल द नेमिंग वर्ड्स, यहाँ पे जो नेम है, जो नेम्स है उसको सर्कल करना है। कौन से नेम्स होंगे, डकी, लकी, मंकू एंड जेनी एंड जिन। ओके दीज आर ऑल द नेमिंग वर्ड्स जिसको आपको सर्कल करना है। आफ्टर फिनिशिंग द होल वर्कशीट यू विल टेक अ पिक्चर एंड सेंड इट टू मी, एंड Now you will finish all the work and send it to me. थोड़ा ज्यादा काम है आज, लेकिन धीरे से करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और भेजिए। ओके हैव अ गुड डे, बाय।